पूछने वाले हैं कौन कौन से जंगल में रहते हैं। पहले अब हम लोग तो फेवरेट जानवर और चकन्ने से बेटरी ये एलिफेंट लग गया। ये एलिफेंट ये वो कलर होते हैं इसमें आप लोग बैठते रहते हो। फिर आप लोग तो फेवरेट नहीं शेर आता है। ये कौन सा है चेहरा जीवड़ा कूदी आप बाइक में के साथ नहीं थे और उठ गया तो पिक कान को लगता एलिफेंट टाइगर शेर जिब्रा पिग और अब कलर मैं करूँगा रेड फिर मैं निकालता हूँ तो रेड काला ये आते तो दो कलर करने तो ये बहुत ज्यादा तेरे को